Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salamu ala sayyid al-anbiya wal mursaleen nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما ناظرين الكرام گزشتہ نشست میں ہم نے آپ کے سامنے ایک باپ کے اوپر اس کے بچوں کے تعلق سے اخلاقی تربیت میں کیا کیا آتی ہیں ان کچھ چیزوں کو بیان کیا تھا. اس میں ہم نے آخری بات یہ بتلائی تھی کہ ایک والد اپنے بچوں کی اخلاقی تربیت کرتے ہوئے اس بات کو بھی سامنے رکھے اور انہیں سمجھائے کہ وہ فضول گفتگو نہ کریں, فضول چیزوں سے الگ رہیں. اسی طریقے سے ایک باپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے بچوں کو اس بات کی بھی تعلیم دیں کہ وہ فضول کام میں نہ لگیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, آدمی کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ لا یعنی چیزوں کو چھوڑ دے, فضول چیز کو چھوڑ دے. اب اس کا تعلق چاہے کام سے ہو, چاہے گفتگو سے ہو, چاہے دوست و احباب سے ہو یا کسی اور چیز سے ہو, ایک بچے کو چاہیے کہ وہ اس کو چھوڑ دے اور اس کے والد کو چاہیے اس کی اخلاقی تربیت کرتے وقت اس بات کو مد نظر رکھے, اس بات کا لحاظ کرے. اسی طریقے سے اخلاقی تربیت کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ ایک باپ اپنے بچے کو کسی نامحرم عورت کی طرف دیکھنے سے منع کرے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا یا علی لا تتبع النظرة النظرة فإن لك الأولى وليست لك الأخيرة, غیر محرم عورت کی طرف اچانک پڑنے والی نگاہ معاف کر دی جائے گی لیکن ایک نگاہ دیکھنے کے بعد دوبارہ دیکھنا, تیبارہ دیکھنا یہ معاف نہیں کیا جائے گا. پہلی نگاہ معاف ہے, دوسری نگاہ معاف نہیں ہے. اس حدیث کا تقاضا یہ ہے کہ ایک والد خود اس طرح بنے کہ غیر محرم کی طرف اپنی نگاہیں نہ اٹھائے اور اپنے بچے کو بھی اس کی تعلیم دے کہ بیٹا غیر محرم لڑکی کی طرف, غیر محرم عورت کی طرف اپنی نگاہوں کو نہ اٹھاؤ, اگر اچانک تمہاری نگاہ کسی عورت پر پڑ جائے جو نہ محرم ہو تو اپنی نگاہوں کو نیچی کر لو, دوبارہ اس کو دیکھنے کی کوشش نہ کرو. لیکن آج ٹی وی نے, انٹرنیٹ نے, موبائل نے ان تمام چیزوں کو ختم کر دیا ہے, اخلاق کے اس حصے کو بالکل مٹا دیا ہے. باپ خود ٹی وی کے اندر گانے سنتے وقت, رقص کرتے ہوئے کتنی ہی نامحرم لڑکیوں کو دیکھتا ہے, کتنی ہی نامحرم عورتوں کو دیکھتا ہے, اسی طرح بیٹا بھی نہ جانے موبائل دیکھتے وقت, گانے سنتے وقت, فلمیں دیکھتے وقت نہ جانے کتنی محرم لڑکیوں کو, کتنی محرم عورتوں کو دیکھتا ہے. لہذا باپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچے کی اخلاقی تربیت کرتے ہوئے اس بات کا لحاظ رکھے, اپنے بچے کو تنبیہ کرے, سختی کے ساتھ اس کو سمجھائے کہ غیر محرم لڑکی کی طرف, غیر محرم عورت کی طرف وہ نگاہ نہ ڈالے. اسی طریقے سے اخلاقی تربیت کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ باپ اپنے بچوں کو بتلائے کہ بالغ ہونے کے بعد میں کسی عورت کے ساتھ, کسی اجنبی خاتون کے ساتھ وہ خلوت نہ اختیار کرے. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کوئی شخص کسی اجنبی عورت کے ساتھ جب اس کے ساتھ کوئی محرم نہ ہو خلوت نہ اختیار کرے, تنہائی میں نہ جائے, اس لیے کہ جب دونوں ساتھ میں جاتے ہیں تو تیسرا ان کے ساتھ شیطان ہوتا ہے. لہذا والد کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کی اخلاقی تربیت کرتے وقت
इस बात का भी लिहाज रखे और उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हदीस का मफहूम बतलाए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है कि बालिग होने के बाद में कोई भी शख्स अजनबी औरत के साथ बिला महरम के साथ ना हो, तन्हाई न इख्तियार करे। इसी तरीके से अगर किसी के यहाँ लड़कियाँ हैं, कोई लड़कियों का बाप है, तो उसे चाहिए कि बुलूगत के बाद, बल्कि बुलूगत से पहले ही अपनी बच्चियों को पर्दे की तालीम दे और पर्दा करने का आदि बनाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाता है, या अय्युहन नबी कुल लिअज़्वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन युदनीन अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन ذلك ادنى ان يعرفن فلا يؤذين। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने नबी से फरमाता है कि ऐ नबी, तू अपनी बीवियों को, उम्महातुल मोमिनीन को, मुसलमान और मोमिना औरतों को ये तालीम दीजिए कि वो पर्दा करें, हिजाब पहने, ये उनके लिए ज़्यादा बेहतर है कि पहचानी जाएं और उनको तकलीफ न दी जाए। आजकल समाज और माशरे के अंदर देखा क्या जाता है, किसी शख्स के यहाँ पैसा आ गया, पैसे की फरावानी हो गई, दौलत की रेल पेल हो गई, तो वो ये समझता है कि हमारी दौलत का तकाजा यह है कि अपनी लड़कियों को नंगा घुमाया जाए, अपनी लड़कियों को बेपर्दा घुमाया जाए, पर्दा अगर लड़कियों को कराएंगे तो हमारी तौहीन होगी, हमारी दौलत की तौहीन होगी। ऐसे ऐसे घरानों को देखा जाता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें दौलत से नवाज दिया है, उन्हें दौलत अता कर दिया है, तो वो इस कदर दीन से दूर हो जाते हैं कि उनकी बालिग लड़कियां और उनके घरों की औरतें बेपर्दा कभी सड़कों पर जाती हैं, कभी बाजार में जाती हैं, कभी बेपर्दा सफ़र करती हैं, कभी अपने घर से दूसरे घरों में बेपर्दा जाती हैं। ये चीज़ें ऐसी हैं जो एक बाप के लिए गवारा नहीं होनी चाहिए। एक बाप अपने बच्चों की इस तरह तरबियत करे, इस तरह अखलाकी तरबियत करे कि अपनी बच्चियों की बचपन से ही थोड़ी सी वो बड़ी हो जाएं तो उनको पर्दे की तालीम दे और उनको पर्दा कराए। आजकल बच्चियां छोटी होती हैं, क्या कहते हैं, अभी छोटी है, इनको जींस पहनाओ, इनको टी शर्ट पहनाओ, अभी छोटी है, हाफ आस्तीन के कपड़े पहनाओ, अंडरवियर पहनाओ, छोटा सा, अभी छोटी है, बड़ी हो जाएगी तो हम इसको बड़ा लिबास पहनाएंगे, अभी छोटी है, इसको दुपट्टा अपने सर पर मत रखने दो, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। ये तरबियत का अंदाज बहुत बुरा है, बड़ा ख़तरनाक है, क्योंकि बचपन से जिस चीज़ की तरबियत होती है, बड़ा होकर के बच्चों को वही चीज़ अच्छी लगती है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बेटी है, आज 4 साल की है, अल्हम्दुलिल्लाह आप देखेंगे उसका जो लिबास होता है, मुकम्मल लिबास होता है, अगर किसी दिन हम इसको हाफ आस्तीन का पहना देते हैं तो रोती है कि अब्बू इसको निकाल दीजिए, मुझे फुल आस्तीन का पहनाइए। अपने सर पर हमेशा दुपट्टा रखती है, अभी 4 साल की है, उससे दुपट्टा छीन करके जब रख दिया जाता है तो रोने लगती है, चिल्लाती है, बगैर दुपट्टा के मैं बाहर नहीं जाऊंगी, बगैर दुपट्टा के मैं नहीं रहूंगी। ये कैसे हुआ, बचपन से उसने अपनी माँ को देखा कि उसकी माँ फुल आस्तीन का कपड़ा पहनती है, उसकी माँ अपने सर पर दुपट्टा रखती है, तो आज उसका असर ये हुआ कि बच्ची अभी 4 साल की है लेकिन फुल आस्तीन का ही कपड़ा मांगती है और अपने सर पर दुपट्टा ओढ़ना ही पसंद करती है, बगैर दुपट्टे के नहीं रहती है। वो माएँ या वो बाप जो अपनी बच्चियों के बारे में ये कहते हैं अभी छोटी है, कोई भी लिबास पहनाओ, बड़ी हो जाएगी तो अच्छा लिबास पहनाएंगे, वो गलती पर हैं। वो अपनी गलती को सुधारें और बचपन से ही उन्हें अच्छा लिबास पहनाने का आदि बनाएं। इसी तरह से अखलाकी तरबियत का एक तकाजा ये भी है कि बाप अपने बच्चों को दाढ़ी रखने के लिए कहे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को उनके सामने बयान करे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है कि दाढ़ियों को बढ़ाओ, मूंछों को तराशो। लेकिन आज देखा क्या जाता है, आज बाप खुद दाढ़ी नहीं रखता है, दाढ़ी काटता है या क्लीन शेव करा लेता है, अपने बच्चों की तरबियत कैसे करेगा, कैसे कहेगा कि बेटा दाढ़ी रख,
कैसे कहेगा कि बेटा दाढ़ी काटना गुनाह है, दाढ़ी नहीं काटना चाहिए, वो कैसे कहेगा। लिहाजा बाप की जिम्मेदारी बनती है खुद वो दाढ़ी रखे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान कि दाढ़ी को बढ़ाओ, मूंछों को पस्त करो, इस पर पहले खुद अमल करे और फिर उसके बाद में अपने बच्चों की तरबियत करे कि बेटा तुम बड़े हो गए हो, तुम्हारी दाढ़ी आ जाए तो खबरदार उसको हाथ ना लगाना, उसको वैसे छोड़ देना, जिस तरह भी चाहेगी दाढ़ी बढ़ेगी और ये तुम्हारे चेहरे की खूबसूरती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है, तुम इससे पहचाने जाओगे कि तुम शरीफ लोग हो, तुम सुन्नत पर अमल करने वाले हो। लिहाजा एक शख्स को अखलाकी तरबियत करते वक्त इस बात को भी मलहूज रखना चाहिए कि उसका बेटा जब बड़ा हो जाए, दाढ़ी उसकी उगने लगे तो उसको तंबीह करे कि बेटा दाढ़ी न काटना और न दाढ़ी को क्लीन शेव करना। इसी तरीके से अखलाकी तरबियत का एक हिस्सा ये भी है कि बाप अपने बच्चों को नाखून काटने, ज़ेरे नाफ बाल को साफ करने, बगल के बाल को उखड़ने की भी तालीम दे कि बेटा तुम बड़े हो गए, तुम्हारे नाखून आते हैं, नाखून को काट लिया करो, बेटा नाखून को काट लिया करो, बढ़ाया मत करो। आजकल फैशन क्या हो गया है कि बहुत से लोग कोई एक नाखून कोई दूसरा नाखून बड़ा बड़ा रख लेते हैं और बहुत से लोग सारे नाखूनों को सारी उंगलियों के नाखून को बड़ा बड़ा करते हैं। ये फितरत के ख़िलाफ़ है, फितरत से बगावत है। लिहाजा बाप अपने बच्चों की अखलाकी तरबियत करते हुए उन्हें इस बात की तालीम दे कि वो नाखून को न बढ़ाएं, ज़ेरे नाफ बाल को साफ कर लिया करें और बगल के बाल को भी साफ कर लिया करें। इसी तरीके से अखलाकी तरबियत का एक हिस्सा ये भी है कि बाप अपने बच्चों को खाने का तरीक़ा बतलाए, खाने का तरीक़ा सिखलाए कि बेटा बिस्मिल्लाह कह कर के खाओ, दाहिने हाथ से खाओ, जो लुकमा तुम्हारे करीब है उसको खाओ, इधर उधर तुम अपने हाथों को बर्तन में मत फेरो, बिल्कुल प्लेट साफ करके खाओ, बेटा खाना ज़मीन में ना गिराओ, बेटा तुम नहीं जानते कि किस दाने में बरकत है, किस दाने में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खैर रखा है, तुम नहीं जानते, अपनी उंगलियों को चाट लो या किसी दूसरे के मुंह में डाल दो वो चाट लिया करे। मुकम्मल तरीके से खाने के जो आदाब हैं उसको समझाए। बेटा टेक लगा करके मत खाओ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टेक लगा करके नहीं खाया करते थे। बेटा जब लहसुन खाओ, जब प्याज खाओ तो जब तक उसकी बदबू ख़त्म ना हो जाए मस्जिद के करीब ना जाओ। बेटा जब नमाज का वक्त हो और तुम कुछ खाना चाहते हो तो लहसुन प्याज को छोड़ दो क्योंकि अभी तुम्हें नमाज पढ़ने जाना है। इन तमाम चीज़ों को एक वालिद को चाहिए कि अपने बच्चे के सामने रखे, अपने बच्चे को इसकी तालीम दे। बेटा खाने के बाद में दुआ पढ़ो, कौन सी दुआ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अत्अमनी हादा वरज़क़नीही मिन गैर हौलि मिन्नी वला कुव्वा। ये दुआ बच्चे को सिखलाइए। आज कितने लोग ऐसे हैं जो इन आदाब को नहीं जानते हैं, इस दुआ को नहीं जानते हैं, अपने बच्चों को तालीम कहाँ से देंगे, अपने बच्चों को तरबियत कहाँ से देंगे। खाना खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अत्अमनी हाज़ा वरज़क़नीही मिन गैर हौलि मिन्नी वला कुव्वा, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ़ है जिसने मुझे ये खाना खिलाया और मुझे बग़ैर किसी ताकत के बग़ैर किसी क़ुव्वत के ये खाना अता किया, ये नेमत अता की और ये ग़िज़ा हमें अता की। तो अपने बच्चों को इस तरह सिखलाया जाए। पानी पीने के आदाब सिखलाए जाएं। बेटा पानी पियो तो सबसे पहले बैठ जाओ, किसी गिलास में पानी ले लिया करो, दाहिने हाथ में पकड़ लिया करो, बिस्मिल्लाह कहो और तीन सांस में पियो, बर्तन में फूंको नहीं, और जब पानी पी चुको तो अल्हम्दुलिल्लाह कहो। ये तालीम देनी चाहिए हमें अपने बच्चों को, लेकिन देखा क्या जाता है, बाप खुद खड़े खड़े पानी पी लेता है, कभी बाएं हाथ से पी लेता है, कभी वैसे ही मुंह लगा करके ऊपर से पी लेता है। ये तरीक़ा शरीयत के ख़िलाफ़ है, खुद उस पर अमल करना चाहिए और अपने बच्चों को उसकी तालीम देनी चाहिए। इसी तरीके से अखलाकी तरबियत का एक हिस्सा ये भी है कि बाप अपने बच्चों को कज़ाए हाजत के आदाब सिखलाए कि बेटा तुम्हें पेशाब की ज़रूरत हो, पाखाने की ज़रूरत हो तो
तो तुम टॉयलेट में जाओ और टॉयलेट में जाते वक्त अपने बाएं पैर को पहले अंदर करो, और अंदर करने से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ सिखलाई है उस दुआ को पढ़ो। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुति वल खबाइस, ऐ अल्लाह मैं तेरी पनाह में आता हूँ खबीस लोगों से, खबीस चीज़ों से। इस बात को बाप अपने बच्चों को सिखलाए, बतलाए कि बेटा जब कज़ाए हाजत के लिए जाओ तो बायां पैर पहले अंदर बढ़ाओ, दुआ पढ़ो, फिर जा कर के बैठ जाओ, अपनी ज़रूरत पूरी कर लो। और ख़बरदार ऐसा न हो कि पेशाब के छींटे, पेशाब के कतरे तुम्हारे पैरों पर या तुम्हारे कपड़ों पर लगें, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो लोगों के बारे में बयान किया है कि उन्हें कब्र के अंदर अजाब दिया जा रहा था। उनमें से एक आदमी ऐसा था जो पेशाब के छींटों से नहीं बचता था। लिहाजा हमें अपने बच्चों को यह तालीम देना चाहिए कज़ाए हाजत के वक्त कि वो कज़ाए हाजत के लिए जाएं, पेशाब और पाखाने के लिए जाएं तो पेशाब के छींटों से बचें। इसी तरीके से उन्हें बतलाया जाए कि जब तुम्हारी ज़रूरत पूरी हो जाए तो पानी से धुल लिया करें, इस्तिंजा कर लिया करें, पाखाना किए हैं तो पाखाने की जगह धुल लिया करें और उसके लिए बायां हाथ इस्तेमाल करें। अच्छी चीज़ों के लिए दाहिना हाथ है, लेकिन जो गंदी चीज़ें हैं उसके लिए बच्चों को बतलाया जाए कि बाएं हाथ का इस्तेमाल करें। और उनको ये भी बतलाया जाए कि दौरान पेशाब या दौरान पाखाना, पेशाब और पाखाने में अल्लाह के जिक्र से इज्तनाब किया जाए। कितने बच्चों को देखा जाता है बड़े हो गए होते हैं और पाखाने में बैठे बैठे न जाने कौन कौन सी चीज़ें पढ़ते रहते हैं, आवाज़ें लगाते रहते हैं। अगर हमारा बच्चा छोटा है, नहीं जानता है, तो हम उसको समझाएं कि पेशाब करते वक्त, पाखाना करते वक्त न बात करनी चाहिए, न बोलनी चाहिए, न जिक्र अज़कार करनी चाहिए। इन चीज़ों को हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों को बतलाएं, अपने बच्चों को सिखलाएं। इससे हमारे बच्चों के अंदर अखलाकी तरबियत आएगी, हमारे बच्चे पेशाब और पाखाना के आदाब को समझेंगे और हमारे बच्चों को ये जानकारी मिलेगी कि पेशाब और पाखाना करने में शरीयत ने किन किन चीज़ों का लिहाज रखा है। अपने बच्चों को ये भी बतलाया जाए कि बेटा तुम कहीं अगर सफ़र में हो, वहाँ तुम्हें पेशाब लग जाए, पाखाना लग जाए, पेशाब की ज़रूरत हो तो तुम वहाँ पर अब पेशाब कर लिया करो और उसके लिए तुम मिट्टी का इस्तेमाल कर लिया करो। पानी ना मिलने की वजह से मिट्टी का इस्तेमाल कर लिया करो। मिट्टी का इस्तेमाल शरीयत ने जायज़ करार दिया है। और अपने बच्चों को ये सिखलाया जाए कि सफाई और सुथराई ईमान का हिस्सा है, तुम साफ सुथरे रहो, और पेशाब पाखाना करते वक्त इस बात का लिहाज रखो कि किसी भी तरह की गंदगी तुम्हारे कपड़ों पर या तुम्हारे बदन पर ना आने पाए। इसी तरीके से अखलाकी तरबियत का एक हिस्सा ये भी है, बाप अपने बच्चों को बतलाए कि बच्चों को किस तरह सोना चाहिए और सोने के आदाब क्या हैं। बाप की जिम्मेदारी बनती है कि अपने लड़कों को, अपने बेटे और बेटियों को, अपने बच्चे और बच्चियों को इन आदाब को सिखाए और इन आदाब की रोशनी में उन्हें सोने का तरीका सिखलाए किस तरह सोना चाहिए। सोने के आदाब में से एक अदब यह है कि बिस्तर को झाड़ करके सोना चाहिए। बच्चे को बतलाए कि बेटा जब बिस्तर पर आओ, भले ही वो साफ सुथरा हो, उसको झाड़ लेना चाहिए, झाड़ दिया करो, चद्दर से या कोई और चीज़ हो, बिस्तर को झाड़ देना चाहिए। सोते वक्त आयतल कुर्सी पढ़ लेना चाहिए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, लहु मा फिस समावाति वमा फिल अर्ध, मन ज़ल्लज़ी यश्फ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निह, يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم। ये आयतल कुर्सी है। बाप अपने बच्चे को बतलाए कि बेटा बिस्तर पर आओ, झाड़ लो, आयतल कुर्सी पढ़ो, और सोते वक्त की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ बतलाई है उस दुआ को पढ़ो। اللهم بسمك أموت وأحيا, ये सोते वक्त की दुआ है। और दाहिने करवट लेटना चाहिए, दाहिने करवट लेटे आयतल कुर्सी पढ़े, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया पढ़े। इसी तरीके से और जो दुआएं हैं
سورة الإخلاص قل هو الله أحد، سورة الناس قل أعوذ برب الناس، سورة الفلق قل أعوذ برب الفلق، ان تمام دعاؤں کو جو حدیث میں وارد ہیں، ان تمام دعاؤں کو باپ اپنے بچوں کو سکھلائے کہ سوتے وقت ان دعاؤں کو پڑھنا چاہیے، اور ان دعاؤں کو پڑھ کر کے یعنی سورة الإخلاص اور سورة الناس اور سورة الفلق، ان دعاؤں کو پڑھ کر کے اپنے جسم پر ہاتھ پھیرنا چاہیے، اور یہ عمل تین بار دہرانا چاہیے. اس کے بعد باپ اپنے بچوں کو یہ سمجھائے کہ جب تم اٹھو تو اٹھنے کے بعد میں سب سے پہلی جو دعا پڑھو وہ کیا پڑھو، سوتے سو کر اٹھنے کی بات کی دعا، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. اور باپ کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ یہ جو دعائیں ہیں، ان دعاؤں کو سکھلانے کے بعد اس کے معنی اور مفہوم سے اپنے بچوں کو آگاہ کرے، تاکہ بچے اس دعا کے معنی اور مفہوم کو سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. تو یہ تھی ایک باپ کے اوپر اپنے بچوں کے تعلق سے اخلاقی ذمہ داریاں. آج کے درس میں بس اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے درس میں کچھ باتوں کو لے کر کے ہم پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.